दोस्तों, अगर आपको लगातार सूखी या बलगम वाली खांसी आ रही हो या खांसी बहुत पुरानी हो तो उसे आप बहुत ही आसान और घरेलू उपाय से ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको लेना है 1 चम्मच अजवाइन, 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर, 1/4 चम्मच काला नमक, 4-5 हरी यानी छोटी इलायची के बीज, 3 चम्मच कटा हुआ अदरक। इनको अच्छे से मिलाकर रख लें। उसके बाद 5 चम्मच गुड़ में हल्का पानी डालकर धीमी आंच पर 2 मिनट पकाएं। फिर उसमें सारा मिश्रण मिलाकर उसको कांच के डिब्बे में रख दें। इसे आपको आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच रात में सोने से पहले लेना है। अगर आपको बहुत ज़्यादा या लगातार खांसी आ रही हो तो उस टाइम भी आप इसको आधा चम्मच ले सकते हैं। ऐसा करने से आपको खांसी से ज़रूर आराम मिलेगा। दोस्तों, इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।